नाज़रीन, इस वक्त हम लोग हैया सफ़ा के मकाम पर खड़े हैं जो कि जद्दा में है। मंगल के रोज़ से बारिशों का सिलसिला जारी है और काफ़ी तेज़ बारिश भी हुई। कुछ देर रुकी, कुछ देर चली, कुछ देर। ये देख रहे हैं आप, सड़कों पर पानी जमा है और यहाँ अक्सर बारिश नहीं होती और होती भी है तो ज़्यादा नहीं होती, लेकिन होती है तो फिर पानी बहुत तेज़ी से जमा हो जाता है रोडों पर। आप देख सकते हैं सड़कों पर पानी स्टार्ट। अभी इसे 5 मिनट की बारिश हुई है जबकि, तो ये हाल है। फिलहाल तो बारिश जारी है, लेकिन अभी कुछ देर रुकी है।